अस्सलाम वालेकुम। अक्सर लोगों का मानना है कि हमें हिचकी इसलिए लगती है क्योंकि हमें कोई याद कर रहा होता है। आज हम इस खुश फहमी से निकलकर हकीकत पर मबनी बात करेंगे कि हिचकी होती क्या है, लगती कैसे है, इसकी आवाज कहां से पैदा होती है और आखिर में इसका इलाज भी करेंगे। दरअसल हिचकी एक मसल के कॉन्ट्रैक्ट होने से पैदा होती है। सीने में और पेट के दरमियान में मौजूद एक मसल जिसे डायाफ्राम बोला जाता है, ये डायाफ्राम एकदम से कॉन्ट्रैक्ट होता है जिससे सीने में मौजूद फेफड़ों को एक्सपेंड होने या फैलने की जगह मिल जाती है, जिसकी वजह से हवा तेजी के साथ विंड पाइप में या हवा की नाली में दाखिल होती है। रास्ते में मौजूद वोकल कॉर्ड जिनसे आप आवाज पैदा करते हैं वो हवा की वजह से बंद होते हैं, जिससे एक आवाज पैदा होती है जिसको हिचकी या इंग्लिश में हिकअप भी बोला जाता है। इसकी मेन वजूहात में से एक वजह यह भी है ज्यादा मसालाजात खा लेना, जिससे स्टमक इरिटेट होता है, तेजी के साथ कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होगा तो डायाफ्राम डिस्टर्ब होने से हिचकी महसूस होगी। या फिर हाई कार्बोनेटेड ड्रिंक्स ले लेना, कोला वगैरह, तेजी के साथ खाना खा लेना जिसके साथ हवा भी दाखिल हो रही हो, हिचकी की वजह बन सकता है। या फिर फौरी टेंशन, परेशानी या स्ट्रेस भी हिचकी पैदा करने की वजह बन सकते हैं। हिचकी लग तो गई है, अभी इसका करना क्या है, इसका इलाज भी तो करना है। इसका सबसे पहला इलाज ये है कि अपना मोबाइल उठाएं और उस बंदे को फोन करें जो आपको याद कर रहा है और बोल दें कि भाई मुझे याद नहीं करो। दूसरा इलाज जो ऑथेंटिक है, जिससे आप अपनी हिचकी रोक सकते हैं, आपको अपना सांस रोकना है थोड़ी देर के लिए। याद रहे थोड़ी देर के लिए, ज्यादा नहीं कि गुजर जाए इस दुनिया से। और ग्रैनुलर शुगर, दानेदार चीनी खा लेने से, चबा लेने से भी हिचकी खत्म हो सकती है। बर्फ के छोटे छोटे पीसेस चबाने से हिचकी खत्म हो जाती है। ज्यादा पानी पीने से हिचकी खत्म होती है। खुश्क रोटी के पीसेस चबाने से भी खत्म हो सकती है। या अनबिलीवेबल न्यूज, ऐसी खबर जिससे आपका ध्यान बट जाए, सुन लेने से भी हिचकी खत्म हो सकती है। याद रहे 48 आवर्स यानी 2 दिन तक अगर हिचकी नहीं रुकती तो आपको अपने डॉक्टर से राब्ता करना चाहिए, क्योंकि ये मेडिकली इशू भी हो सकता है। तो इस दौरान आपको अल्कोहलिक फूड नहीं लेना, स्मोकिंग नहीं करना, स्पाइसेस वगैरह नहीं यूज करने, बंदे के पुत्रों वाले काम करने हैं ताकि आप जल्दी सही हो जाए।